बीजेपी इज द वॉशिंग मशीन। पेश है नई और अत्याधुनिक सभी स्कैम्स को धोने वाली बीजेपी वॉशिंग मशीन। क्या आप पर ईडी सीबीआई कार्यवाही कर रही है? डोंट वरी, बीजेपी वॉशिंग मशीन यूज करो और अपने पुराने दाग धब्बे धो डालो। पिछले कुछ सालों में बीजेपी पार्टी एक वॉशिंग मशीन बन चुकी है। एक तरफ से कथाकथित भ्रष्टाचारी डालो और दूसरी तरफ से क्लीन चिट निकलो। 15 अप्रैल 2026 ईडी ने लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के मालिक अशोक मित्तल, जो कि आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद हैं, उनके घर पर छापामारी की। आज सुबह तकरीबन 8:30 बजे के आसपास दिल्ली से आई ईडी की टीम ने अशोक मित्तल के कई ठिकानों पर रेड की है। इसके ठीक 9 दिन बाद ही अशोक मित्तल आम आदमी पार्टी के 6 और राज्यसभा सांसदों के साथ बीजेपी ज्वाइन कर लेते हैं। 15 तारीख को ईडी छापेमारी कर रही है और आज 24 तारीख को वो बीजेपी में शामिल हो गए। दाग धुल गए, वॉशिंग मशीन फिर से चल गई क्या? आम आदमी पार्टी के जाने माने राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा, जिनके बारे में बीजेपी खुद कहती थी कि ये इंसान करप्ट है और शराब घोटाले में ये जल्द ही तिहाड़ जेल जाएगा, बट आज उन्हीं राघव चड्ढा को बीजेपी फुल रिस्पेक्ट के साथ अपनी पार्टी में शामिल कर लेती है। मैं ये अनाउंस करता हूं कि मैं आम आदमी पार्टी से दूर जा रहा हूं और जनता के पास जा रहा हूं। आज कंडीशन यह है कि बीजेपी के सबसे बड़े नेता की बातों की कोई वैल्यू नहीं रह गई है। जिस नेता को वो एक टाइम पर करप्ट और भ्रष्टाचारी कहते हैं, अगर मैं एनसीपी की बात करूं तो एनसीपी पर भी करीब 70,000 करोड़ रुपए के घोटालों का आरोप है। उसके कुछ ही टाइम बाद ही उस नेता को वो अपनी पार्टी में शामिल कर लेते हैं। महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम अजित पवार को ये बड़ी राहत मिली, जहां उनकी संपत्तियां इनकम टैक्स से मुक्त कर दी गई हैं। बस यही कारण है कि दुनिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को आज एक वॉशिंग मशीन कहा जा रहा है, जिसमें आप कोई भी करप्ट इंसान डालो, वो दूसरी तरफ से परफेक्ट देशभक्त बनकर निकलेगा। कोई भ्रष्टाचारी मेरे बगल में बैठ करके मेरा ताप सहन नहीं कर सकता है। आज कैसे बीजेपी हर एक भ्रष्ट नेता को अपनी पार्टी में शामिल करने के लिए बचा लेती है। भारतीय जनता पार्टी की वॉशिंग मशीन के अंदर इन्हें डाला गया। जाओ वत्स, अभी भारतीय जनता पार्टी की वॉशिंग मशीन में इसकी धुलाई हो रही है, तो आज ये धुल के साफ सुथरा हो के कौन से रंग में निकलेगा अभी देखते हैं। जादूगर पाशा। कैसे ईडी और सीबीआई जैसी गवर्नमेंट बॉडीज का यूज सिर्फ एक पार्टी के विधायक और सांसदों को बढ़ाने के लिए किया जा रहा है। मोदी जी के 3 यार, ईडी सीबीआई ज्ञानेश कुमार। तो आज हम जानेंगे और समझेंगे बीजेपी के इस वॉशिंग मशीन मॉडल के बारे में। आखिर ये वर्क कैसे करती है, जो हमारी डेमोक्रेसी का गला घोंट रही है। भ्रष्टाचार हमें किस मोड़ पे ले आया, ये दिल करे हाय, कोई ये बताए क्या होगा। वेल, पॉलिटिक्स पर मैं बिना किसी भी प्रॉपर डाटा और प्रूफ के बिना आरोप नहीं लगाऊंगा, और यहाँ बात हो रही है प्रॉपर प्रूफ के साथ। इंडियन एक्सप्रेस ने 2024 में एक बहुत बड़ी इन्वेस्टिगेशन की थी, जिसमें हैरान कर देने वाले आंकड़े सामने आए। 2014 से तब तक 25 बड़े ओपोजिशन लीडर, जिनके ऊपर सीरियस करप्शन केसेस चल रहे थे, उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली। 25 में से 23 नेताओं को राहत मिल गई, 3 केसेस परमानेंटली क्लोज हो गए, 20 केसेस फ्रोजन हो गए, यानी पार्टी ज्वाइन करने के बाद ना ही कोई समन आया, ना ही कोई इंक्वायरी हुई और ना ही कोई अरेस्ट हुआ। तो इस तरह के केसेस को हमने एनालाइज किया और हमने पाया कि 25 में से 23 ऐसे केसेस हैं जिसमें कि या तो केस ही बंद हो गया ज्वाइन करने के बाद, बीजेपी ज्वाइन करने के बाद, या फिर केस में कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, केस ओपन तो है लेकिन कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ। इसका मतलब था कि 92% सक्सेस रेट। अगर आप एक भ्रष्टाचारी हो और उससे बचना चाहते हो तो सबसे बड़ा कानूनी रास्ता है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लो, और स्पेशली वो जो कि पावर में बैठी है। एंड वॉशिंग मशीन मॉडल को अच्छी तरीके से समझने के लिए हमें ये केस देखने पड़ेंगे, जिसके बाद आप वॉशिंग मशीन मॉडल को अच्छी तरह से समझ जाओगे। के सामने एक ऐसी वॉशिंग मशीन है जिसके विषय में हमारे साथी जयराम रमेश जी अक्सर चुटकी लेते हुए बात करते हैं कि साहब एक वॉशिंग मशीन में कोई गया और साफ हो गया। आज वो बहुचर्चित वॉशिंग मशीन आपके सामने है। हमारे कपड़ों पर कभी सब्जी के, चाय के दाग लग जाते हैं, चाय बोलते ही थोड़ा डर भी लगता है। महाराष्ट्र के पूर्व सीएम, मैं नाम तो नहीं लूंगा, लेकिन उनके राज में वहां पर एक आदर्श हाउसिंग स्कैम होता है। ये वही स्कैम था जिसमें कारगिल में शहीद हुए जवानों की वाइफ्स को एक एक फ्लैट दिए जाने थे।
लेकिन ऑफिसर्स और नेताओं ने उन फ्लैट्स को आपस में ही बांट लिया। 2014 में पीएम नरेंद्र मोदी ने उन्हें आदर्श घोटालेबाज कहा था। सारे आदर्श उम्मीदवार हैं कांग्रेस के, सारे आदर्श। आज मैं शपथ लेके जाता हूं कि कारगिल के शहीदों के परिवारजनों को जिन्होंने लूटा है उनको नई सरकार छोड़ेगी नहीं। लेकिन फरवरी 2024 में पूरी कहानी पलट गई। 8 फरवरी 2024 को निर्मला सीतारमण पार्लियामेंट में एक व्हाइट पेपर पेश करती हैं, जिसमें आदर्श घोटाले को कांग्रेस के भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा सबूत बताती हैं। 11 फरवरी को महाराष्ट्र के सीएम अशोक चव्हाण कांग्रेस से इस्तीफा देते हैं और बीजेपी ज्वाइन कर लेते हैं। सिर्फ 5 दिन लगे थे इस वॉशिंग मशीन को इतना बड़ा और गंदा दाग धोने में। अशोक चव्हाण साहेब आज भारतीय जनता पक्षात प्रवेश करता है। अब देखते हैं महाराष्ट्र की ही दूसरी तरफ एक और बड़ी धुलाई के बारे में, यानी अजीत पवार, एनसीपी के कद्दावर नेता। इनके ऊपर तो 70,000 करोड़ के इरिगेशन स्कैम का आरोप था। देवेंद्र फडणवीस ने तो एक बार कहा था कि अजीत पवार जेल में चक्की पीसिंग, अजीत दादा चक्की पिसिंग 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 एंड पिसिंग। लेकिन जुलाई 2023 में पवार ने अपने चाचा शरद पवार के साथ बगावत की और बीजेपी यानी शिंदे सरकार को ज्वाइन कर लिया। ज्वाइन करते ही उन्हें डिप्यूटी सीएम बना दिया गया। उनके साथ आए नेताओं को मंत्रालय दिए गए। 70,000 करोड़ के घोटाले का आरोप और इस पर ये जांच भी चल रही थी, लेकिन ये फाइल क्लोज कर दी गई है और क्लीन चिट दी गई है नए उप मुख्यमंत्री अजीत पवार को। और सबसे बड़ी बात की मुंबई पुलिस की इकोनॉमिक्स ऑफेंसेस विंग ने कोर्ट में क्लोजर रिपोर्ट फाइल कर दी, ये कहते हुए कि अजीत पवार के खिलाफ हमें कोई प्रूफ ही नहीं मिला जिसके खिलाफ कभी बीजेपी मैसिव प्रोटेस्ट करती थी। अगर मैं एनसीपी की बात करूं तो एनसीपी पर भी करीब 70,000 करोड़ रुपए के घोटालों का आरोप है। अब बात करते हैं हिमंता बिस्वा शर्मा की। वो असम के चीफ मिनिस्टर हैं और बीजेपी के नॉर्थ ईस्ट में सबसे बड़े पावरफुल स्ट्रेटेजिस्ट हैं। लेकिन 2014 से पहले वो भी कांग्रेस में थे और तभी उनके ऊपर शारदा चिट फंड स्कैम और लुई बर्गर जैसे स्कैम के बड़े आरोप लगे थे। बीजेपी ने तो उनके खिलाफ एक पूरी बुकलेट पब्लिश कर दी थी और उन्हें ही वाटर स्कैम का मास्टरमाइंड बताया गया था। सीबीआई ने उनके घर पर छापा मारा, घंटों क्वेश्चनिंग हुई। Fact, on your screens are visuals of the former Assam Minister Himanta Biswa Sarma, who's reached the CBI office in Kolkata. He will be questioned in connection with the Sardha Chit Fund scam. लेकिन जैसे ही 2015 में उन्होंने बीजेपी ज्वाइन करी, सारी की सारी इन्वेस्टिगेशन ठप पड़ गई। आज 9 साल हो चुके हैं, ना ही कोई समन आया, ना ही कोई चार्जशीट फाइल हुई और आज वो बिल्कुल क्लीन हैं। इसके अलावा वेस्ट बंगाल जहां बीजेपी जीती है, वहां शुभेंदु अधिकारी और मुकुल राय का भी यही हाल रहा। नारदा स्टिंग ऑपरेशन में जो नेता कैमरे के सामने पैसे लेते पकड़े गए, बीजेपी ज्वाइन करने के बाद वो केसेस ठंडे पड़ गए। अब यही देख लो, बीजेपी ने वेस्ट बंगाल में फर्स्ट फेज में 156 कैंडिडेट्स की लिस्ट सबमिट की थी। इसमें से 70% के ऊपर क्रिमिनल चार्जेस हैं और 96 कैंडिडेट्स तो ऐसे हैं जिनके ऊपर सीरियस चार्जेस लाइक मर्डर और रेप जैसे केसेस हैं। वेस्ट बंगाल ने जिसे अपनी बेटियों की सुरक्षा करने के लिए चुना है, उस पार्टी में खुद ही सभी रेपिस्ट बैठे हैं और ये उनके एफिडेविट में लिखा है। अब सवाल ये उठता है कि आखिर नेता डर क्यों रहे हैं? क्या सच में इंडिया का लॉ इतना ज्यादा स्ट्रिक्ट है? वेल, यहाँ पर आता है PMLA, प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट। पहले भ्रष्टाचार के केसों में बेल मिलना इजी था, लेकिन 2018 और 2022 में इसमें इतने भयानक चेंजेस किए गए कि अगर ईडी आपको गिरफ्तार करती है तो आपको तब तक बेल नहीं मिल सकती जब तक आप कोर्ट में खुद को इनोसेंट साबित नहीं कर देते। नॉर्मल लॉ में इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी, मतलब कि आप तब तक इनोसेंट ही रहोगे जब तक कि सीबीआई, ईडी या पुलिस आपको क्रिमिनल साबित नहीं कर देती। लेकिन PMLA लॉ में गिल्टी अंटिल प्रूवन इनोसेंट, मतलब कि आप तब तक गिल्टी ही रहोगे जब तक आप खुद को इनोसेंट साबित नहीं कर देते। इस ट्रिपल टेस्ट और बेल के सख्त नियमों के कारण नेताओं में खौफ है। जेल जाने से तो बढ़िया पार्टी बदल लो, फ्रीडम और राज दोनों मिलेगा। 2014 के बाद ईडी के केसेस में 400% का इफाजा हुआ, लेकिन इसमें से 95% केसेस सिर्फ ऑपोजिशन लीडर्स पर हैं। कन्विक्शन रेट सिर्फ 0.5% के आसपास है। इसका सीधा मतलब कि उन्हें सजा दिलाना मेन मकसद नहीं है, बल्कि उनके ऊपर प्रेशर बनाना मेन मकसद है। वॉशिंग मशीन सिर्फ पॉलिटिकल लीडर्स के लिए ही नहीं है, बल्कि ये कॉरपोरेट घरानों के लिए भी है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने ये दिखा दिया कि कैसे जिन कंपनीज के ऊपर ईडी की रेड हुई
उन्होंने रेड के तुरंत बाद ही बीजेपी को करोड़ों के बॉन्ड्स दिए। ये एक एक्सटॉर्शन का नया तरीका बन चुका है। एक तरफ से इन्वेस्टिगेशन शुरू करो, दूसरी तरफ से चंदा लो और तीसरी तरफ से केस को ठंडा कर दो। इसमें विक्टिम बनता है एक आम बंदा। वो भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए कोई दूसरी पार्टी चूज करता है, बट भ्रष्टाचारी तुरंत उस पार्टी में स्विच कर लेते हैं। और यहाँ तो भ्रष्टाचारियों को जबरदस्ती खुद में शामिल किया जा रहा है या फिर उनके लिए रेड कारपेट बिछाई जा रही है। बंगाल की जनता करप्शन और बेटियों की सुरक्षा के लिए वहाँ पर बीजेपी लाई, लेकिन बीजेपी के कैंडिडेट्स खुद ही मर्डरर और रेपिस्ट हैं, तो वो क्या ही सेफ रखेंगे। बीजेपी का कहना है करप्शन मुक्त भारत, यानी जितने भी करप्ट नेता हैं उन्हें अपनी पार्टी में शामिल करो, वॉशिंग मशीन में धुलो और बस एक देशभक्त तैयार। इनका मेन मोटिव है ऑपोजिशन को ही खत्म कर देना। ऑपोजिशन के सारे लीडर्स को अपनी साइड कर लो, बस ऑपोजिशन खत्म। लेकिन लोकतंत्र में विपक्ष होना जरूरी है। अगर गवर्नमेंट बॉडीज ईडी सीबीआई का यूज करके सारे लीडर्स को अपनी साइड कर लोगे तो सवाल पूछेगा कौन। वैसे आपका इस वॉशिंग मशीन पर क्या कहना है कमेंट में जरूर बताना। मैं मिलूंगा आपसे किसी और दिन किसी और नई वीडियो टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।